देख सकते हो आप गाड़ी कहाँ जाके फंसी है, पहाड़ी में। 4 व्हीलर बंदे ने अगर पीछे से हैंड ब्रेक छोड़ा ना नीचे को आएगी। हमने अपनी बाइक के साइड में कर ली है, पूरी चढ़ाई है ये, देख सकते हो आप। बहुत टफ़ है भाई यहाँ गाड़ी चलाना, मतलब 4 व्हीलर चलाना तो काफ़ी टफ़ है। बाइकों में भी भाई इसीलिए बोलते हैं हैवी बाइक होना चाहिए। देख सकते हो आप, मतलब बंदे अगर पीछे से नीचे आएगा कार तो बंदा साथ में लेके जाएगा कईयों को। ये देख सकते हो गाइस, पहाड़ों की ये है ज़िंदगी। और इसलिए कहते हैं थोड़े अच्छे पिकअप वाली गाड़ी होना चाहिए, हैवी गाड़ी होना चाहिए, बस यही रीज़न है एक।